अस्सलामुअलैकुम। वेलकम मुरसलीन ट्रैक्टर यूट्यूब चैनल में। और मैं आपका होस्ट मुरसलीन अहमद। और आज आपके लिए लेके आया हूँ 3 ट्रैक्टर हैं और तीनों ही 385 हैं मैसी फर्गूसन के। आपने वीडियो को शुरू से अंत तक लाजमी देखना है। काफ़ी अच्छे और ख़ूबसूरत ट्रैक्टर हैं और कीमत भी बिल्कुल मुनासिब है। उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आपने मेरे इस चैनल मुरसलीन ट्रैक्टर को लाजमी सब्सक्राइब कर लेना और बेल को प्रेस कर लेना है ताकि हर आने वाली नई वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये मैसी फर्गूसन का 2016 मॉडल है। आप इसके टायर चेक कर सकते हैं और इसका रिम वगैरह आप देख सकते हैं। रिम में कोई मसला नहीं है, बिल्कुल ओके हालत में खड़ा है। गुड्डी तकरीबन जर्नल के टायर हैं और गुड्डी तकरीबन 13-14 आने खड़ी है। अंदर से आप इसका ड्राम वगैरह देख सकते हैं, इसमें कोई लीकेज नहीं है, इसमें कोई कलर वगैरह थोड़ा बहुत तो पठानों का आपको पता ही है, अच्छी तरह का वो कलर वगैरह थोड़ा बहुत कर लेते हैं, तो वो उनकी आदत है, उसको इग्नोर मारें। तो इसके दूसरे टायर की तरफ चलते हैं। देख सकते हैं इसका दूसरा टायर आप देख सकते हैं। रिम की हालत भी बिल्कुल कोई टेढ़ वगैरह नहीं है इसमें। तो शो का रंग भी आप देख सकते हैं। शो का जहाँ जहाँ पे कोई माड़ा मोटा कलर हुआ होगा मैं आपको बता दूंगा। तो ये बैटरी वाली जगह आ गई। बैटरी इसमें 19 प्लेट की होती है, बड़ी बैटरी नहीं होती है। तो पायदान वगैरह आप देख सकते हैं बिल्कुल ओके हालत में खड़े हैं। तो ये इसका पंप वगैरह देख सकते हैं, इसको डेल्फी का पंप लगा होता है और जेनवन पंप खड़ा है, कोई दोबारा वगैरह करवाया नहीं है। और दूसरा इंजन है, क्योंकि इंजन का तो आपको पता ही है कि मैसी फर्गूसन का इंजन कितनी देर चलता है। तो इंजन की तो बात ही नहीं करते। तो हम इसका स्पिंडल वगैरह देख लेते हैं। इसकी शो का रंग देख सकते हैं। और इस ट्रैक्टर की जो लोकेशन है वो जजमान रोड, अड्डा कंडे वाला पुल नज़दीक अहमदपुर शर्किया। अड्डा कंडे वाले पुल से तकरीबन 5-7 किलोमीटर आगे जाएं तो आता है काशफ ट्रैक्टर शोरूम। और 29 मोड़ है, 29 मोड़ वहाँ पे ये ट्रैक्टर मौजूद है काशफ ट्रैक्टर शोरूम पे। ऊपर से भी इसकी शो वगैरह आप देख सकते हैं, सीट वगैरह पोशिश है। और इसका जो कलर है ना वो इसके डैशबोर्ड पे भी किया गया है, क्योंकि 16 मॉडल है, साफ़ ज़ाहिर है। तो देख लें चमका के वगैरह रखा गया है ट्रैक्टर को। तो साफ़ सुथरी और लाश कंडीशन में ट्रैक्टर मौजूद है। चाहे इसकी शो वगैरह और डैशबोर्ड वगैरह उतार के भी कुछ लोग रख देते हैं, उनके पास स्पेयर वगैरह पड़ा होता है सारा सामान। तो ये नहीं, मैं अपने अंदाज़े से कह रहा हूँ, मुझे तो नहीं लग रहा कि ट्रैक्टर की शो पे कलर किया गया, लेकिन आपके कहने के मुताबिक, क्योंकि 16 मॉडल है, 16 मॉडल ट्रैक्टर मैंने देखे हैं तो उनका कलर वगैरह उतर जाता है। तो होता है कुछ लोग शो टोटल रख देते हैं उतार के मॉडी गार्ड तक, तो उनके पास स्पेयर शो वगैरह पड़ी होती है, तो ट्रैक्टर को इस्तेमाल करते हैं। तो फिर सेल करने से पहले शो वगैरह रख देते हैं न्यू, तो जेनवन भी हो सकती है। तो ये मैं आपको सिर्फ दिखा रहा हूँ, मुझे कमेंट करके ये नहीं कहना कि ऐसा ट्रैक्टर है वैसा ट्रैक्टर है। मैं आपको ट्रैक्टर जस्ट दिखा रहा हूँ। 16 मॉडल है तो इसकी टोटल शो वगैरह आप देख सकते हैं। तो जेनवन कलर में खड़ा है और चेसी पे भी हल्का फुल्का है फुआरा वगैरह कहीं कहीं पे, सारी टोटल पे तो नहीं, कहीं किसी किसी जगह पे कलर किया गया, जहाँ से मेन जगह ये सामने आपको नज़र आ रही है। तो जहाँ से कलर वगैरह उतरने की शिकायत होती है वहाँ पे थोड़ा बहुत कर देते हैं। तो इंजन की हालत इसकी काफ़ी अच्छी है, परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है। मैंने चला के भी देखा, उसकी वीडियो नहीं बनाई, गुजारा करें बंद पे। तो गेयर बक्सा देख सकते हैं, इसको 5वां गेयर नहीं लगा हुआ, वो पट्टी वगैरह लगी हुई है। और इसके कागज़ क्लियर हैं, बिल्कुल ओके हालत में है। तो कापी वगैरह बनी हुई है, नंबर भी ट्रैक्टर को लगा हुआ है। तो वो सारी चीज़ें डॉक्यूमेंट आपको क्लियर मिल जाएंगे। आपने किसी एक्सपर्ट बंदे को जिसको पता हो कापी वगैरह का, सारे कागज़ वगैरह चेक करने का मालूम हो जिसको, उसको साथ लेके लाजमी आना है। ट्रैक्टर के कागज़ वगैरह मुकम्मल चेक कर लेने हैं, कहीं ट्रैक्टर 2 नंबर तो नहीं। तो ट्रैक्टर का शफ ट्रैक्टर शोरूम पे खड़ा है, आप वहाँ पे लाजमी आएँ और वीडियो को लाजमी लाइक कर दिया करें और नीचे एक अच्छा सा कमेंट कर दिया करें और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब किया करें। नेक्स्ट ट्रैक्टर भी काफ़ी अच्छा और ख़ूबसूरत है, वो भी आपको दिखाता हूँ। तो वो भी फार सेल है और जो एंड पे ट्रैक्टर है वो सेल हो गया, किसी ने ले लिया है। वो भी अहमदपुर से ट्रैक्टर गया, उसकी जस्ट मैंने तस्वीरें वगैरह लगाई हैं। वो भी काफ़ी खूबसूरत ट्रैक्टर है। तो पायदान वगैरह आप देख सकते हैं, ऊपर चल के भी आपको दिखा देता हूँ। तो ये चीज़ें आप देख सकते हैं। तो ट्रैक्टर ख़रीदने से पहले लाजमी शो वगैरह चेक कर लिया करें, चेसी का रंग चेक कर लिया करें। ट्रैक्टर को चला के उसकी आवाज़ वगैरह किसी मैकेनिक वगैरह को साथ ले आया करें। मैकेनिक भी कुछ होते हैं जो यकी कर जाते हैं, लेकिन अक्सर जो ड्राइवर हजरात होते हैं जिनको चलाते रहते हैं, बाबे होते हैं, जैसे कि मेरा डैड है, वो भी ओल्ड मॉडल
ट्रैक्टर चला चला के अब तक चलाता आ रहा है, तो उसको भी काफ़ी मालूमात है फ़िएट के बारे में। तो उससे मतलब फ़ायदा मुझे ये हुआ, मुझे भी काफ़ी मालूमात मिल जाती है अब से। और आगे आपको बता रहा हूँ ये कि अगर जो ट्रैक्टर बंदा मैसी मतलब ओल्ड एज का बंदा, मतलब आपका वालिद भी हो सकता है, शुरू से मैसी ट्रैक्टर चलाता आ रहा है, तो उस बंदे को हर चीज़ का पता होता है। तो ऐसे बुज़ुर्ग वगैरह को साथ लेके आया करें आप, मतलब लड़के लोग आ जाते हैं तकरीबन जिनकी 30-35 साल उम्र होती है, वो आ जाते हैं ट्रैक्टर लेने और बकरी लगवा के चले जाते हैं। तो ऐसी बात मैं क्लियर कर रहा हूँ, जो बंदा मतलब शुरू से ओल्ड एज से ट्रैक्टर चलाता आ रहा है मैसी फर्गूसन का, उसको साथ लेके आएँ। ऐसी चीज़ों से आपका काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा। एक तो ट्रैक्टर वो चला के उसकी आवाज़ से, मेरे अब्बू जो है ना वो फ़िएट ट्रैक्टर के मतलब इतने एक्सपर्ट हैं कि वो आवाज़ से ही उनको पता चल जाता है कि इसमें ये मसला है, इंजन कमज़ोर है, मतलब सारी चीज़ें उसको पता चल जाता है। तो ऐसे मतलब जो मैसी फर्गूसन के ड्राइवर हजरात हैं, ओल्ड मतलब बाबे हो गए, मतलब ओल्ड एज हैं, तो वो ट्रैक्टर चलाते रहते हैं, उनको पता चल जाता है कि फ़लाँ हिस्से से आवाज़ आ रही है, ये ट्रैक्टर ख़राब है, लेने वाला या नहीं लेने वाला। मैंने 95 मॉडल का रिव्यू किया था, वो फार सेल हो गया, लेकिन मतलब हम लेने लगे थे खुद, तो मेरे अब्बू ने चेक किया, वो मतलब उसमें थोड़ा सा मसला था, लेकिन फिर भी कोई बात नहीं है। मैसी फर्गूसन का नेक्स्ट ट्रैक्टर है, काफ़ी अच्छा ट्रैक्टर है। इसका मतलब टोटल कलर जेनवन खड़ा है, इस पर कोई थोड़ा सा भी कलर नहीं किया गया। छत वगैरह जो साथ आती है मैसी के, चाहे आफ्टर मार्केट लगा लें चाहे मतलब साथ आती है, तो बम्पर वगैरह के भी इसको लगा हुआ है, काफ़ी अच्छा बम्पर। और डेल्फी का पंप है, इसको डीजल पंप जिसे बोलते हैं, वो दोबारा नहीं करवाया गया। और गेयर बक्से और पायदान वगैरह की जगह पे आप देख सकते हैं, तो वहाँ पे भी कुछ चीज़ें रखी गई हैं ताकि इसका कलर वगैरह ना उतरे। और जो ब्रेक वाले हैंडल हैं और चाहे क्लच वाला हैंडल है, उस पर भी कोशिश की गई है ताकि इनका कलर ना उतरे। तो ऐसे भी हो जाते हैं। तो इसका हांडा वगैरह देख सकते हैं, इसके भी प्रेशर लगा हुआ है जैक वाली ट्राली उठाने के लिए। और इसको जो हिच लगी हुई है काफ़ी मज़बूत लगी हुई है, टूटेगी नहीं। तो देख सकते हैं आप, इसके ड्रम वगैरह देख लें। और जनरल के टायर हैं और तकरीबन 12-13 आने टायर खड़े हैं इसके, अगले और पिछले दोनों। और अगले टायर इसके पैंथर के हैं, पिछले जनरल के हैं। तो बैटरी इसको 19 प्लेट की होती है हार्ड मैसी ट्रैक्टर को। और इंजन की परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छी खड़ी है। इस ट्रैक्टर का मॉडल भी 16 है, सेम है, दोनों 16 मॉडल ही हैं। पिछला भी 16 मॉडल ही था, ये भी 16 मॉडल है। इसके साथ बम्पर और छत सामान सब कुछ मिल जाएगा। और इसका अगला रिम वगैरह देख सकते हैं। इसका अगला टायर मैंने बताया था पहले कि पैंथर का और पिछले जनरल के है, वो भी आपको दिखाता हूँ। तो दोनों चीज़ें क्लियर आपको कर दूंगा। आपने सारी चीज़ें मतलब फ़ोटो पे वही नज़र आता है और वीडियो पे वही नज़र आता है। फ़ोटो पे एक बात है कि आपको क्लियर चीज़ नज़र आ जाती है, तो इसका रिम वगैरह चेक कर सकते हैं। इसके साथ पतरी सॉरी लगी हुई हैं प्लेटें वगैरह, रिम की मजबूती के लिए भी लोग लगाते हैं, तो ये रिम की मजबूती के लिए लगाए गए हैं। तो देख सकते हैं इसमें कोई टेढ़ वगैरह नहीं है, दोनों रिम इसी हालत में मौजूद हैं। और इंजन तो दूसरा ही है ट्रैक्टर इसका भी, और 16 आने ट्रैक्टर पास है। और इसका नंबर, ओनर का नंबर भी मैं आपको दे देता हूँ, तो उस पर व्हाट्सएप पे बनी हुई है और उसको डायरेक्ट आप कॉल भी कर सकते हैं। तो इसकी शो का रंग जेनवन खड़ा है, देख सकते हैं आप, कोई कलर वगैरह नहीं उतरा गया इसका। तो किसी के घर में खड़ा है ट्रैक्टर, ये शोरूम वगैरह पे नहीं मौजूद। तो इसका ओनर का नंबर देता हूँ, तो वो आप नोट कर लें। ये नंबर मैंने ऊपर स्क्रीन पे शो करवा दिया, 0344 598 1947, ये इसके ओनर का नंबर है, इसे रब्ता लाजमी करें। तो आप बोर हो रहे होंगे, आपने वीडियो को लाजमी एंड तक देखना, काफ़ी अच्छे ट्रैक्टर मिल जाते हैं, तो कोई मसला नहीं होता, 10 मिनट की वीडियो होती है। तो आप मतलब ट्रैक्टर देखने के लिए भी इतना इतना वक्त ज़ाया कर देते हैं, तो कोई बात नहीं, 10 मिनट की वीडियो होती, लाजमी देखा करें। तो इसकी आप देख सकते हैं हालत, काफ़ी मतलब अच्छी हालत में ट्रैक्टर मौजूद है। तो इसकी कीमत जो है वो भी तकरीबन सेम ही है, उसने भी डिमांड तकरीबन 1190 डिमांड की है, तो कोई इतनी ख़ास डिमांड नहीं है, क्योंकि मैसी फर्गूसन के काफ़ी महंगे ट्रैक्टर हो गए हैं। तो एंड वाला ट्रैक्टर मैं आपको दिखाता हूँ, उसकी प्राइस भी आपके साथ शेयर लाजमी करूँगा कि वो कितने में सेल हुआ है और मॉडल कौन सा, वो भी आप लाजमी देखें, जिसका थंबनेल मैंने ऊपर लगाया। ये देख सकते हैं, ये 2018 मॉडल है और ये ट्रैक्टर भी यहाँ से ही गया है, अवामी ट्रैक्टर शोरूम है ये, वहाँ से ये गया है, चाहे उससे उन्होंने लिया, लेकिन ये किसी के घर में ट्रैक्टर खड़ा था। ये इसकी हालत आप देख सकते हैं, जर्नल के टायर और अगले पैंथर के हैं, अगले तकरीबन पूरे सारे टायर हैं और पिछले अच्छी हालत में है। तो ये 18 मॉडल था, टायर 10 आने थे मेरे ख्याल में। और बम्पर वगैरह देख सकते हैं, काफ़ी मतलब नाइस बम्पर लगा हुआ है। तो ये ट्रैक्टर 13,20,000 में ट्रैक्टर नगद का गया है, तो फार सेल हो गया है। रहीम यार खां में ट्रैक्टर लेके गए हैं, कापी वगैरह सारे कागज़ वगैरह क्लियर थे और ट्रैक्टर जेन्युइन हालत में मौजूद था।
तो ये ट्रैक्टर फार सेल हो गया है। इसी तरह के ट्रैक्टर अक्सर मैं लेके आता हूँ, सेल भी हो जाते हैं। लेकिन इन भाई को मैंने ट्रैक्टर दिखाया था, उसमें थोड़ा सा मसला था। वो ट्रैक्टर भी काफ़ी खूबसूरत इसी ट्रैक्टर की तरह था, 17 मॉडल था, वो सेल हो गया है। ये भी सेल हो गया ट्रैक्टर, उन्होंने ले लिया। विडियो एंड करते हैं, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में ट्रैक्टर के साथ। उतनी देर के लिए अल्लाह हाफिज़। हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, दुआओं में याद रखना। अल्लाह।